ध्यान से देखिए दोस्तों, कितनी स्पीड में ट्रक आ रहा है। ड्राइवर कंट्रोल नहीं कर पाया तो कूद गया। देखो लाइव एक्सीडेंट कितना भयानक हुआ है। किसी भाई की भी साहब जान ये जा गाड़ी सकती मेरी थी, आंखों के लेकिन ठीक ड्राइवर टाइम सामने से कूद पलटा, गया। एक्सीडेंट हुआ है। अच्छी बात यह है कि किसी को चोट नहीं लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो